नवे शहर तक टुटे हुए सारे का मिलने है। और एक्सप्रेस मेन बात है, इधर ट्रक बहुत चलता। कहाँ सारा कटू ट्रक है। हाँ जी। अभी हम पहुंच गए हैं आलाचौर अड्डे पे। हम आ रहे थे गढ़शंकर से, तो हम जाएंगे अभी मेहंदीपुर। आप सभी को दिखाएंगे। आलाचौर के बीच में गांव में से होकर जाएंगे। यहाँ आ जाते हैं दूध डेयरी। आप सभी को दूध चाहिए आलाचौर में से आने का प्रयास करें जल्दी। सस्ते दामों में मिलेगा यहाँ पे बढ़िया दूध, बढ़िया पेट। बगल में स्कूल आ जाते हैं। सरकारी प्राइमरी स्मार्ट स्कूल आलाचौर SBS नगर नवांशहर। पढ़ो पंजाबी, लिखो पंजाबी, बोलो पंजाबी। इधर मेन गेट स्कूल का। अभी हम जाइए रहे हैं, आलाचौर में हैं। अभी हम मूंगफली ले लिए हैं 10 रुपये का। खाते खाते चलेंगे। आटा चक्की के पास पहुंच गए हैं। मोड़ पे आटा चक्की है। यहीं पर पड़ता है आटा चक्की। देखिए, स्पीड वेज टायर। ये प्रचार किया है गिरन टायर सर्विस ने। स्पीड वेज टायर। यहाँ पर है पुनीत का दुकान, किराना दुकान। सीधा जाएंगे कलाम। इधर को घूमना होगा, समुद्र जाना है तो भाई इधर घूम सकते हो समुद्र जाने के लिए। छप्पर के बगल में छप्पर। यहाँ आ जाते हैं मोहन फर्नीचर हाउस। आप सभी को पता होगा मोहन फर्नीचर हाउस। अभी आलाचौर में ही है। आलाचौर से बाहर निकलेंगे
तो बताते जाएंगे हम। वीडियो जब भी देखें पूरा देखें। हमारा नाम सिंटू कुमार मंडल, बिहार से, सिंटू मंडल 4092। चैनल सब्सक्राइब करके रखें, हर रोज़ ब्लॉग देखें। एक घर आ जाते हैं गिरन टायर सर्विस, गौरशंकर रोड नवा शहर में दुकान है, उनका है घर, पुराना घर है, उनमें भी टायर रखे हुए हैं। यहाँ पे काम चल रहा है, देखिए मकान तोड़ रखे हैं, तोड़ के नए बना रहे हैं। बड़े भाई हम तो गरीब हैं, कहाँ से तोड़ के घर नया बनेगा। आप सभी सपोर्ट करें, जब भी वीडियो देखें पूरा देखें। इस गांव में ओवरकट नहीं है, जो बड़ी गाड़ी आ जाए तो बहुत तंगी आते हैं। हम आ गए हैं छप्पर के पास, दूसरा छप्पर। यहाँ पर है पोस्ट इंडिया, यह है पोस्ट इंडिया डाकखाना, पिंड आलाचौर। ये जो गोदाम है गिरन टायर सर्विस का है, जो गौरशंकर रोड नवा शहर में पड़ता दुकान, उनका ही है। यहाँ भी टायर रखे हुए हैं, नया पुराने सभी। सस्ते दामों में मिलेगा टायर। गिरन टायर सर्विस की दुकान में आने का प्रयास करें। ये जो गोदाम दिख रहे हैं ये भी गिरन टायर सर्विस का ही है, पिंड आलाचौर, गांव का नाम आलाचौर। अभी हम आलाचौर से बाहर निकलने वाला हूँ, आया हूँ गौरशंकर से। आप सभी देख सकते हैं आलू का खेती, उधर आलू उखड़ गया है, लेबर लगे हुए हैं, यहाँ पे आलू नहीं लगा अभी। ट्रैक्टर है 855 XM, यहाँ पे आलू पटाई चल रहे हैं। तरमपाल ओ देखिए, देख रहा है इधर कालवा। नमस्कार साथियों, हर रोज़ ब्लॉग देखें, ऐसे जब भी देखें पूरा देखें। सभी भाई बहन को हम नमस्ते करता हूँ, छोटे बड़े भाइयों बहनों को, और ऐसे हमें सपोर्ट करें।